हेलो फ्रेंड्स। तो आज हमने मंगाए हैं वाटर लिली के बल्ब्स। ये बल्ब्स हमने मंगाए हैं विष्णु सर के पास से। अगर आपको भी वाटर लिली के बल्ब्स चाहिए तो मैं उनका नंबर नीचे मेंशन कर दूंगा, आप उनसे कांटेक्ट कर कर वाटर लिली के बल्ब्स मंगा सकते हैं। ये सारे बल्ब्स ट्रॉपिकल वाटर लिली के हैं। तो चलो देखते हैं हमें कैसे बल्ब्स रिसीव हुए हैं। इनकी पैकेजिंग तो बहुत अच्छी लग रही है। पैकेजिंग बहुत अच्छी है। लेट्स सी हमारे बल्ब कैसे हैं। तो हमें ये रिसीव हुए हैं, 2 पैक रिसीव हुए हैं। चलो इन्हें ओपन करते हैं, देखते हैं। तो हमें ये मिले हैं टोटल कितने बल्ब्स हैं? 5 बल्ब्स हैं, 5। ओके, तो ये हमें 5 बल्ब्स मिले हैं। हमने टोटल 10 मंगाए थे। देखते हैं इनमें अदर 5 होंगे। हम ओके, तो अदर 5 से ये हैं। इस तरह हमने टोटल 10 बल्ब्स मंगाए थे।